ভারতের কাছে হেরে হতাশ ক্ষুব্ধ পাকিস্তানের সাবেক ক্রিকেটাররা দলের উপর চটেছেন পিসিবি চেয়ারম্যান মহসিন নাকভি চোখের পানি ধরে রাখতে পারলেন না নাসিম শাহ তার কাঁধে হাত রেখে আসসালামু আলাইকুম জি ওয়েলকাম ব্যাক টু মাই চ্যানেল यहां बात करेंगे पाकिस्तान वर्सेस इंडिया मैच के हवाले से पाकिस्तान को बुरी शिकस्त मिली है इंडिया के साथ मैच में बहुत सारे पाकिस्तानी फैंस ने इस मैच से बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगाई हुई थी लेकिन पाकिस्तान ने ये मैच जीता हुआ मैच अपने हाथों से इंडिया के हवाले कर दिया जब तक मैं देख रही थी लाइक 15 ओवर तक मैच ये मैं देख रही थी लेकिन और मुझे लग रहा था कि पाकिस्तान जीत जाएगा और एट द सेम टाइम मुझे ये लग रहा था कि पाकिस्तान के जो प्लेयर्स हैं ये आखिर तक कभी भी नहीं कुछ कर सकते और ये जो है ना ज़रूर आखिर में कोई ना कोई ऐसी चीज़ कर देते हैं कि मैच जो है इनके हाथ से निकल जाता है तो वही चीज़ हुई कि मैंने जो है कॉन्टीन्यूसली देख रही थी क्या ओवर चल रहा है क्या ओवर चल रहा है तो फिर मैंने जब लास्ट में देखना छोड़ दिया और उसके कुछ देर बाद खबर मिली कि पाकिस्तान की टीम ये मैच हार चुकी है और एक तरफ तो रोना डला हुआ है बॉर्डर के दूसरी पार बहुत ज़्यादा खुशी का समा है वेल यहाँ पे इंडिया को मुबारक हो और इंडिया ने बेहतरीन अंदाज में परफॉर्म किया एक छोटा स्कोर होने के बावजूद भी इंडिया ने इस मैच में पूरी कोशिश की कि वो जीते हैं अब यहाँ पे बांग्लादेश के लोग यार पाकिस्तान और इंडिया का मैच जब भी होता है तो वो पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं उसके लिए सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करूँगी वेल यहाँ पे अब पाकिस्तान जो है आउट हो चुका है वर्ल्ड कप से बाहर निकल चुका है अब आगे जो बांग्लादेश है बांग्लादेश का मैच लेट्स सी बांग्लादेश क्या करता है क्योंकि बांग्लादेश से भी बहुत सारी उम्मीदें हैं बांग्लादेश अगले मैचेस में क्या करके दिखाता है वेल यहाँ पे रोना डला हुआ है एक तरफ रोना डला हुआ है दूसरी तरफ खुशियाँ हैं और लोग इंजॉय कर रहे हैं अभी आप लोगों से ये रिपोर्ट शेयर करेंगे पाकिस्तानी फॉर्मर क्रिकेटर्स क्या कह रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाड़ियों के बारे में उन्होंने क्या कहा हर कोई बहुत ज़्यादा अपसेट नज़र आ रहा है वीडियो आप लोगों ने देखनी है पूरी मेरे साथ वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल पे आप लोग न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें तो चलते हैं देखते हैं वीडियो लेट्स गो ভারতের কাছে হেরে হতাশ ক্ষুব্ধ পাকিস্তানের সাবেক ক্রিকেটাররা দলের উপর চটেছেন পিসিবি চেয়ারম্যান মহসিন নাকভি পাকিস্তান দলে বড় ধরনের সার্জারির প্রয়োজন দেখছেন তিনি ভারতীয়রা মেতেছে উৎসবে সাবেক ক্রিকেটার বলিউড তারকা থেকে সাধারণ মানুষ জয় উদযাপন করেছে ভারত পাকিস্তান ম্যাচ ঘিরে আলোচনায় যুক্তরাষ্ট্রের গণমাধ্যম চোখের পানি ধরে রাখতে পারলেন না নাসিম শাহ কাঁধে হাত রেখে সান্ত্বনা দেওয়ার চেষ্টা শাহিন স্যার পেসার মেনে নিতে পারছিলেন না দলের হার ব্যাটারদের ব্যর্থতা ম্লান করে দিয়েছে পেসারদের অসাধারণ বোলিং গ্যালারিতে দুঃখে কষ্টে ভেঙে পড়েন আইকনিক ফ্যান মুমিন সাকিব তবে এই সমর্থকের হৃদয় ভাঙার গল্প হার মানিয়েছে অন্য সবাইকে ট্র্যাক্টর বিক্রি করে $3,000 দিয়ে কিনেছিলেন ম্যাচের টিকিট ট্র্যাক্টর বেচ কে $3,000 কি টিকিট লিয়ে আর ট্র্যাক্টর বেচ কে বাস ইয়ে বিল্কুল ভি জানো কো মন মে নেই থা কে ম্যাচ হারেঙ্গে ইস পর হাতের মুঠো থেকে জয় ছিনিয়ে নিয়েছে ভারত পাকিস্তানের সাবেক ক্রিকেটাররা হতাশ ক্ষুব্ধ বাবর ইজওয়ানদের মানসিকতা ও গেম সেন্স নিয়ে প্রশ্ন তুলেছেন শহীদ আফ্রিদি শোয়েব আক্তাররা ইংল্যান্ডের সাবেক অধিনায়ক মাইকেল ভন মনে করেন জয়ের আত্মবিশ্বাসে ছিল না পাকিস্তানের 120 রান নেই কর পায় মেরে পাস তো আলফাজ নেই হ্যায় সিরফ আফসোস হি কর সকতা হুম স্যাড ইটস রিয়েলি স্যাড ডিসঅ্যাপয়েন্টিং পাকিস্তান শুড হ্যাভ উইন দিস গেম পাকিস্তান শুড হ্যাভ উইন দিস দলের উপর চটেছেন পিসিবি চেয়ারম্যান মহসিন নাকভি যুক্তরাষ্ট্র ও ভারতের বিপক্ষে হারের পর পাকিস্তান দলে বড় ধরনের সার্জারির প্রয়োজন দেখছেন তিনি ভারতীয়রা মেতেছে উৎসবে চির প্রতিদ্বন্দ্বীদের বিপক্ষে জয়ের আনন্দে রাস্তায় নেমে নেচে গেয়ে উদযাপন করেছে সমর্থকরা ফুল ফান হো রহা হ্যায় ম্যাচ জিতে বরাবরের মতো পাকিস্তানের হারে খুশিতে আত্মহারা ইরফান পাঠান কিংবদন্তি সচিন টেন্ডুলকার থেকে শুরু করে বলিউড সুপারস্টার অমিতাভ বচ্চনরা প্রশংসায় ভাসিয়েছেন ক্রিকেটারদের ওয়েল ডান একদিকে বিষাদ আর আরেকদিকে আনন্দের বন্যা
তবে যুক্তরাষ্ট্রের প্রথমবার ভারত পাকিস্তান দ্বৈরথ রোমাঞ্চ ছড়িয়েছে। এমন ম্যাচের আবেদন এড়িয়ে যেতে পারেনি আমেরিকার গণমাধ্যমও। তবে এই খেলাটার সাথে এখনও চলছে তাদের পরিচিতি পর্ব। বিখ্যাত সংবাদ মাধ্যম নিউ ইয়র্ক টাইমস যেমন ভারতের ৬ রানের জয়কে ১১৯-১১৩ পয়েন্টে দেখিয়েছে। ইকরাম হোসাইন, চ্যানেল ২৪। ओके जी, ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है। पाकिस्तान में रोना डला हुआ है, दूसरी तरफ इंडिया में नाच गाना हो रहा है, मतलब इंजॉय कर रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा खुशी और जश्न का माहौल वहाँ पे बना हुआ है। पाकिस्तान के ना सिर्फ क्रिकेटर बल्कि पाकिस्तानी फैंस बहुत ज़्यादा उदास हैं। यहाँ पे स्पेशली वो लोग जो बहुत ज़्यादा महंगी टिकट लेके मैच देखने के लिए गए थे, वो अपने पैसों का रोना रो रहे हैं। वो कह रहे हैं कि यार हमने किधर पैसा लगा दिया अपना, हम इतना महंगा टिकट लेके यहाँ स्टेडियम में आए और हमने सोचा था कि पाकिस्तान मैच जीतेगा और ये पाकिस्तान को मैच जीत लेना चाहिए था। लेकिन यहाँ मुझे बिल्कुल भी कोई हैरानगी नहीं हुई, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया के साथ हमेशा मैच में हारता है और इंडिया हमेशा जीत जाता है। लेकिन इस मैच में मुझे थोड़ी सी उम्मीद नज़र आ रही थी कि हो सकता है पाकिस्तान जीत जाए, लेकिन पाकिस्तान ने उस उम्मीद का भी मलिया मेट कर दिया और वो तमाम शायकीन, वो तमाम फैंस जो पाकिस्तान की टीम से उम्मीदें लगा के बैठे हुए थे, वो उनको बहुत बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, उनका दिल टूटा है। यहाँ जो काफ़ी फेमस लोग हैं, मुनीत करके शायद कुछ नाम है, नहीं कुछ और नाम है, तो वो काफ़ी फेमस है, तो वो बहुत ज़्यादा रो रहे थे और उन्होंने इतना ज़्यादा रोना डाला। काफ़ी सारे पाकिस्तानी जो है वो यही रोना डाला हुआ था कि उनका पैसा जो है ना बहुत ज़्यादा लग गया स्टेडियम के में आने के लिए, टिकट लेने के लिए, तो काफ़ी ज़्यादा अफसरदा है। वेल, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता पाकिस्तान जीते या हारे, बिकॉज मोस्टली जो है ना पाकिस्तान हारता है। सो आई फील लाइक यार हमें आदत हो जानी चाहिए पाकिस्तान के हारने की। पाकिस्तान हर जगह ही पीछे है, तो लाइक ज़ाहरी सी बात है पाकिस्तान क्रिकेट में कैसे आगे हो सकता है। तो ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि पाकिस्तान इन लोगों के अंडर है कि जिनको पता ही नहीं है कि पाकिस्तान की चीज़ों को कैसे रन करना है, किस तरह चलाना है। तो यहाँ पे जो रनर्स हैं सारा कसूर उनका है। वेल, इंडिया को बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो और स्पेशली यहाँ पर बांग्लादेश को बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो कि बांग्लादेश जो है सुपर एट में पहुँच चुका है और इंडिया अभी टॉप पे आ चुका है। तो बहुत शानदार रहा मैच। वेल, लेट्स सी आगे बांग्लादेश के मैचेस का इंतज़ार है। आप लोग क्या कहेंगे, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं लास्ट में बताएं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को लाइक किया करें, शेयर भी किया करें। अपना ख्याल रखें, अपने इस चैनल का भी। आई विल सी यू टिल देन, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।